हेलो दोस्तों, तो आज मैं आया था इधर गोंडा की साइड। तो मैं सोचा कि वीडियो बनाऊंगा और मैंने देख रहे हो माइक वगैरह माइक वगैरह सब कुछ सेटअप कर लिया था और मैं सोचा इधर आके वीडियो बनाऊंगा। तो मेरे उधर साइड ना उधर साइड आवाज़ आ रही है, हल्की हल्की आपको सुनाई दे रही होगी, मतलब गाना बाज रहा है। और इधर आया तो यहाँ पे भी लोग आज आ रहे थे और देखो ये पूजा ही कर रहे हैं हमारे बाबा। तो बस यही दिक्कत होती है कि वीडियो शूट कहाँ जाके करें। अब माइक लगा के रेडी हैं माइक लगा लिए हैं कि चलो वीडियो शूट करेंगे। मैं इधर आया, अब मैं वहाँ पे बैठा था, देखो वहाँ पे वहाँ पे बैठ के मैं वीडियो शूट कर रहा था। तभी मेरे बाबा आए तो नल को चलाने लगे। इस नल को चलाएं तो शोर आने लगा। अब मैं बैठा ही था, कुछ वीडियो मतलब 2-4 मिनट की वीडियो शूट किया। तभी वहाँ से कुछ नॉइस बैकग्राउंड म्यूजिक आने लगा, तो फिर हो गया भाई, ख़त्म ही हो जाता है भाई। इसीलिए मैं वीडियो शूट नहीं कर पाता भाई। मैं यूट्यूब के लिए एक वीडियो बनाने के लिए ही इधर आया था। सोचो मैं यहाँ पे आया था खुले पे, मैं सोचा यहाँ पे कौन होगा, सोचो यहाँ पे कौन होगा जो मुझे डिस्टर्ब करने वाला है। मैं आराम से वीडियो बनाऊंगा, लेकिन मैं नहीं बना पा रहा हूँ। बस यही प्रॉब्लम से यार, आप कमेंट में ज़रूर बताना कि ऐसे किस किस को से प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। भाई देखो मेरी तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, मेरे घर पे भी जगह नहीं है। अगर कहोगे तो मैं वीडियो में आपको दिखा ही दूँगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। बताना भाई क्या आपको भी इससे प्रॉब्लम होती है, माइक लगा के घूमते रहो। बाय।